अच्छा भैया हमको ये बताइए सबसे सुंदर पक्षी कौन है? कौवा। कौन? कौवा। सबसे सुंदर पक्षी कौन है? पता नहीं बाबू मेरे को। मगर क्यों? अच्छा चाचा सबसे सुंदर पक्षी कौन है? चमगादड़। मोगेम्बो खुश हुआ। अच्छा भाई तुम्हारे नजर में सबसे सुंदर पक्षी कौन है? लड़की। अबे साले मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। कौन? लड़की। शाबाश बेटा। अच्छा भैया सबसे सुंदर पक्षी कौन सा है? वन मुर्गी। आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा?